आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ब्रांड न्यू Redmi 15C। चलिए शुरू करते हैं। बॉक्स सिंपल और क्लीन डिजाइन के साथ आता है। अंदर मिलता है फोन, चार्जिंग केबल, चार्जर और एक प्रोटेक्टिव केस जो काफी यूजफुल है। फोन की डिजाइन की बात करें तो मैट फिनिश के साथ आता है, ग्रिप अच्छी है और ओवरऑल लाइट वेट फील देता है। फीचर्स की बात करें तो इसमें मिलता है 6.9 इंच HD+ डिस्प्ले, मीडियाटेक चिपसेट और 6000 mAh की मैसिव बैटरी। कैमरा सेटअप में आपको मिलता है 50 MP रेयर कैमरा और 8 MP सेल्फी कैमरा। तो दोस्तों, आपको Redmi 15C कैसा लगा कमेंट करके बताएं। लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।